देखो हम पॉलिनोमियल्स कर रहे हैं क्लास 10। तो यहाँ पर हम क्या कर चुके हैं, पूरा पॉलिनोमियल ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग देखा जाए तो। जो मैंने समझाया, जितना समझाया उतने तक ही 95% चांस है कि वहीं से क्वेश्चन मिलेगा आपको बोर्ड में, ठीक है। अब 5% चांस वो भी है जो मैं आज कराने जा रहा हूँ, ये भी आ सकता है। तो आपको सीखना तो है ये, अभी ऐसा तो है नहीं कि आपको सीखना नहीं, केवल आपका एम यही है कि आपने बोर्ड एग्जाम दे लिए बस बात खत्म हो गई। कुछ क्वेश्चन ऐसे भी आ जाते हैं जो थोड़े बाहर होते हैं आपके सिलेबस से। सिलेबस से बाहर एक्चुअली होता क्या है, जो पहले सिलेबस में हुआ करते थे, अब सिलेबस से हट गए आपके एनसीईआरटी से, तो वो क्वेश्चन भी आ जाते हैं। तो हमें तो पूरी तैयारी करनी है, क्योंकि हमें सब कुछ सीख लेना है, ये ऐसा कुछ छोड़ना नहीं है, चाहे वो सिलेबस में हो चाहे ना हो। जो अगर पेपर में आ भी सकता है, बोर्ड में आ सकता है, या फिर जिसकी हमें आगे भी आवश्यकता पड़ने वाली, तो सब कुछ सीखना है, ठीक है। तो आज की क्लास में कुछ सीखने जा रहे हैं, बहुत अच्छे क्वेश्चन होंगे, इंपॉर्टेंट है आपके क्वेश्चन। अगर किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम, कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे रहे हो तो बहुत ज़्यादा चांसेस है ये क्वेश्चन आते ही आते हैं पेपर में, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर आप एमयू के एग्जाम दे सकते हो, यूनिवर्सिटी किसी मतलब यूनिवर्सिटी में या फिर किसी कॉलेज में एग्जाम देते हो, एंट्रेंस एग्जाम, ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो क्वेश्चन क्या है, ध्यान से समझोगे आप। अच्छा, मैं अगर आपसे पहले ये पूछूं कि अगर कोई पॉलिनोमियल दे रखा है 2x² प्लस 4x माइनस 50, ये पॉलिनोमियल है, ठीक है। तो आपसे अगर पूछा जाए अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू क्या होगी, तो शायद आप बता दो, और अल्फा इनटू बीटा की वैल्यू भी शायद आप बता दो, बताओ क्या माइनस का 4, ठीक है। और ये सही बताया क्या दिया इन्होंने? नहीं, डिवाइड बाय 2 भी आएगा। फॉर्मूला क्या होता है, माइनस b अपॉन a अपॉन माइनस c अपॉन a, समझ रहे हो कि नहीं? ये 2 से कैंसिल हो गया 2 टाइम्स, तो माइनस का 2, और ये माइनस 15 अपॉन 2, सही बात है। तो ये हमने अल्फा प्लस बीटा और अल्फा इनटू बीटा की वैल्यू निकाल दी। जब भी हमें कोई पॉलिनोमियल दे रखा है तो अल्फा प्लस बीटा प्लस सम ऑफ जीरोस और अल्फा इनटू बीटा प्रोडक्ट ऑफ जीरोस हम बहुत इजीली निकाल सकते हैं। ये हमने कल की क्लास में सीख लिया था, सही बात है कि नहीं? क्या माइनस भी होता, हाँ। माइनस भी अपॉन ए, हाँ, तो माइनस लग तो रहा है, माइनस है तो अच्छा, ये माइनस 4 ही लिया है मैंने, ये माइनस फॉर्मूले वाला माइनस है, 4 तो प्लस का ही है। अगर ये 4 भी माइनस होता तो प्लस हो जाता, कल क्वेश्चन में ऐसा हो रहा था, दोनों ही माइनस थे तो प्लस भी आता, ठीक है। तो ये यहाँ पे बात क्लियर है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखो यहाँ से पूछ क्या कह सकता है वो आपसे, अल्फा और बीटा की टर्म नहीं, वो बोल देगा क्वेश्चन में अल्फा एंड बीटा आर द जीरोस ऑफ पॉलिनोमियल एंड फाइंड दिस। क्या क्या फाइंड करने को पूछ सकता है आपसे, मैं लिख दे रहा हूँ। एक तो आपसे वो बोल सकता है 1 अपॉन अल्फा प्लस 1 अपॉन बीटा फाइंड करने को बोल सकता है। एक आपसे बोल सकता है वो 1 अपॉन ऐसा जो अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर फाइंड करने को बोल सकता है। तीसरा आपसे वो पूछ सकता है क्यूब भी पूछ सकता है, क्यूब भी लिख लो, अल्फा का क्यूब बीटा का क्यूब पूछ सकता है, ठीक है। इसके अलावा वो आपसे अपॉन में तो ये वाला लिख लो, ये अच्छा है, अल्फा का स्क्वायर अपॉन बीटा प्लस बीटा का स्क्वायर अपॉन अल्फा, इसकी वैल्यू पूछ सकता है, ठीक है। और एक आप लिखोगे बच्चों, इससे पहले इसको स्क्वायर हटा दीजिए, ज़्यादा अच्छा है, ये पूछ सकता है। फिर इसके बाद फिफ्थ वाला जो मैंने लिखा था अल्फा स्क्वायर अपॉन बीटा प्लस बीटा स्क्वायर अपॉन अल्फा, ये पूछ सकता है, ठीक है। एक और लिख लो, एक और लिखना हो गया अपॉन में क्यूब लिख लो, 1 अपॉन अल्फा का क्यूब प्लस 1 अपॉन बीटा का क्यूब, सही बात है। एक और लिखोगे आप, तो एक और लिख लो लास्ट में, अल्फा की पावर 4 प्लस बीटा की पावर 4। ये हमें इन सब में से किसी की वैल्यू भी पूछ सकता है। एक और लिख लो इसमें, मैं कह रहा हूँ कितने लिखवाओगे करके, अल्फा माइनस बीटा भी पूछ सकता है, ठीक है। तो बहुत ध्यान
से समझोगे बात को बच्चों। देखो यहाँ से एक्चुअली आप क्या क्या सीख रहे हो, केवल ये क्वेश्चन ही नहीं सीखोगे, आप थोड़ा बहुत अलजेब्रिक आइडेंटिटीज के बारे में भी सीखोगे। अलजेब्रिक आइडेंटिटी तो समझते हो, जो फॉर्मूले जो आपने क्लास पिछली 9th क्लास में जो पढ़े थे फॉर्मूले, समझ रहे ना, फॉर्मूले वगैरह में थोड़ी कमांड अच्छी होगी, प्लस ये क्वेश्चन तो होएगा ही होएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने आपको एक बात बताई कि अगर कोई पॉलीनोमियल दे रहा है आपको, तो आप दो चीज निकाल सकते हो, एक तो सम ऑफ जीरोस का मतलब अल्फा प्लस बीटा, और एक प्रोडक्ट ऑफ जीरोस का मतलब अल्फा इनटू बीटा। यही दोनों चीज निकाल सकते हो आप केवल, ठीक है। इनकी हेल्प से हम ये सब निकालेंगे, इन दोनों की हेल्प से हम ये सब निकाल लेंगे। इतनी बात समझ में आ रही है? करने वाले हम सवाल में देखो कैसे निकाला जाएगा। फिर आपको क्या लग रहा है, एक आधा निकाल सकते हो आप इन दोनों की हेल्प से, इनमें से एक आधा वैल्यू निकाल सकते हो क्या? बोलो हाँ? क्या पहले वाला कैसे मिलेगा? पहले वाला क्या दे रखा है? पहले वाला दे रखा है बच्चों 1/अल्फा प्लस 1/, सही बात है। तो क्या होएगा इसमें, अल्फा नीचे लिख दे रहा हूं, अल्फा इंटू बीटा एलसीएम ले लूं, बोलो सही बात है। अल्फा का डिवाइड इसमें मारेंगे तो बीटा बचेगा, बीटा यहाँ आ जाएगा, बीटा का डिवाइड इसमें मारेंगे, बीटा कट जाएगा, अल्फा बचेगा, अल्फा यहाँ आ जाएगा। बोलो आया ना? नहीं बात समझिए ना? नहीं। अच्छा कभी आपने ऐसे फ्रैक्शन सॉल्व किया 1/2 प्लस 1/3, कैसे सॉल्व करते हैं इसको? एलसीएम ले लेते हैं, नीचे क्या आ जाता है 6 आता है। यहाँ क्या लिखते हैं फिर? अरे 6 यहाँ क्या आएगा, ये पूछ रहा हूँ मैं। 3 ये बता गया आपको भाई, 2 से डिवाइड होगा 6 में 3 आएगा, 3 से डिवाइड होगा 6 में 2 आएगा, और वो मल्टीप्लाई होता है, बल्कि मल्टीप्लाई में फर्क नहीं पड़ेगा, इसलिए ऐसे लिख देते हैं। समझ रहे हो बात को? आया ना? बाकी आपको ये डायरेक्ट पता होना चाहिए, जब ऐसे दो नंबर हो, दोनों का एलसीएम ऐसे लिख लो, इधर वाला इधर आ जाता है, इधर वाला उधर चला जाता है, बीच में प्लस है तो प्लस लग जाता है, ऐसे भी तो कर देते हैं इसको। फ्रैक्शन ऐसे सॉल्व करने आने चाहिए आपको। मैंने एक बार सब क्लास जब 10th क्लास की स्टार्ट की थी तो मैंने आपको बताया था कि सारी बेसिक चीजें को थोड़ी कमांड कर लेंगे हम पहले से अच्छे से। फ्रैक्शन नहीं बताया था मैंने उसमें, लेकिन तो थे, मैंने बताया नहीं थे क्या? चलो कोई बात नहीं, ध्यान से देखो। तो मैंने एलसीएम के लिए अल्फा इनटू बीटा एलसीएम लिया है, तो बीटा इधर जाएगा, अल्फा इधर जाएगा, सही बात है। इसको मिटा दे रहा हूँ, इसकी कोई आवश्यकता नहीं है, मतलब समझाने के लिए था, जस्ट फॉर समझाने के लिए, ठीक है। तो ये हमने ले लिया एलसीएम, ये चीज क्या बन चुकी है, ये बन गया। क्या आपको इसकी वैल्यू पता है ऊपर वाले की? जी हाँ, इसकी अल्फा प्लस बीटा है ना ऊपर, तो इसकी वैल्यू -2 है। क्या हमें अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू पता है? जी हाँ, -15/2, ये माइनस से माइनस कर जाएगा, 2 सबसे ऊपर पहुंचेगा, तो 2 के पास पहुंच के 4 हो जाएगा, 4/15 आंसर आ जाएगा। क्या ये बात पहले वाला आपको समझ में आया? हाँ, तो नोट कर लो इसको, और अगर डाउट है तो पूछ लो। कॉमन नहीं समझो, ध्यान से बच्चों देखो, पहले वाला समझ में आ गया, दूसरा वाला देखो फटाफट। दूसरे में कह रहा है अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर, ऐसा कौन सा फॉर्मूला है जिसमें ऐसे टर्म आते हैं? हाँ, a प्लस b का होल स्क्वायर, मतलब अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगा दो। अब क्या होता है, अल्फा का स्क्वायर प्लस, सही बात है, ये बिल्कुल अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू 2 दे रखी है, इसकी वैल्यू तो पूछ ही रहा है, इसको तो ऐसे लिख दो, प्लस अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू कितनी दे रही है? सही बात है, 2 से 2 का टुकड़ा, -2 का स्क्वायर, -4 प्लस 4, ठीक है। तो माइनस का मतलब तो बचा इधर आगे क्या हो जाएगा, प्लस का, इधर क्या बचा केवल अल्फा स्क्वायर प्लस, और भी कुछ बचा क्या? 2 से 2 तो कट गया, माइनस इधर आगे प्लस का हो गया,
क्या आ गया 19, क्या आ गया 19। समझ में आया नहीं? आसान था या नहीं? इंटी क्या आती है? किस में आता है? a प्लस बी होल स्क्वायर में आता है, a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। ये फॉर्मूला लगाएगा भाई सर, तो चले नहीं था कुछ। ठीक है, तो देखो बच्चों कैसे हुआ ये नेक्स्ट वाला। अगर आपने ये वाला समझ गए तो ये वाला भी कर लेना चाहिए था आपको। आपने ट्राई भी किया है, चेक कर लेते हैं आंसर आया क्या नहीं चाहिए आपका। कैसे होएगा ये? कौन सा फॉर्मूला लगेगा? a प्लस बी का होल क्यूब। क्या होता है फॉर्मूला? a का क्यूब ब्रैकेट में सारी वैल्यू लगा दो इसमें। अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू कितनी है? -2 की पावर 3। इसकी वैल्यू हमें चाहिए अल्फा क्यूब प्लस बीटा क्यूब। अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू कितनी है? अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी है? हाँ अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू -2। ठीक है, 2 से 2 का जोड़ा 7। इसके बाद ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस। अच्छा ये तो माइनस का 8 हो गया, पहले उसको उधर ही सॉल्व करते हैं। अल्फा का क्यूब प्लस बीटा का क्यूब। ठीक है, ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, और 15 की 3 में मल्टीप्लाई करोगे तो 45 इधर आगे क्या हो जाएगा? माइनस का 45 और ये माइनस का 8 हो जाएगा माइनस का 53। आप में से किसी का आंसर नहीं आया है? ये आ गया मेरा। मैंने वहां गलत कर दिया। कहाँ पर? मैंने वो लिखा था इसके बाद वो आता नहीं है अल्फा प्लस बीटा जो आ रहा है, मैंने वो लिया है। ये नंबर लिख दो फिर क्या करवा। समझ आ गया? बढ़िया था सवाल। इसको कौन करके दिखाएगा? जो करके दिखाएगा उसको मिलेगा एक बहुत बेहतरीन इनाम। राष्ट्रपति के हाथ से आपको दिलवाएंगे क्या? गोल्ड मेडल। तो जो अब करना था मैं ये वाला सवाल, आपने ट्राई तो किया लेकिन पता नहीं आंसर सही आया या नहीं। तो सबसे पहले इस सवाल में क्या करेंगे भाई? अल्फा इंटू बीटा एलसीएम आ जाएगा। अल्फा इधर जाएगा, अल्फा का स्क्वायर हो जाएगा, बीटा इधर जाएगा, बीटा का स्क्वायर हो जाएगा। क्या हम इसकी ऊपर वाले की वैल्यू अभी फाइंड की थी हमने? चेक कर लो आप, यहाँ पे फाइंड की थी, कितना निकल गया है इसका आंसर? 19। बस की वैल्यू तो हमें पता है ये रही -15/2। 2 सबसे ऊपर बन जाएगा, 19 × 2/15 कितना आ गया? 38/15 विद माइनस साइन। दिस इज द आंसर। नहीं कटेगा नहीं। तो आप समझ पाए इस वाले क्वेश्चन में देखो था कि अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर की वैल्यू भी यूज हुई। अगर केवल यही क्वेश्चन होता, हमने पहले ही नाम किया होता सॉल्व, तो हम देखते कि अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर आ गया, इसको अलग से सॉल्व करते। अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर की वैल्यू अलग से सॉल्व करके निकालते पहले हम, फिर यहाँ पे लाके रख देते उसको। समझ पाए मैं क्या कह रहा हूँ? ठीक है, नेक्स्ट वाला करोगे क्या? ये तो कर लोगे अब, ये मत कहना इसको नहीं कर पाएंगे। फटाक से आंसर बता दो इसका। और ठीक है सर, इसको मैं मिटा दे रहा हूँ, तब तक आप उसका आंसर बताओ। तो ये वाला क्वेश्चन तो बहुत आसान हो गया था, अगर हमने ये कर लिया। कौन सा? ये वाला तो हो गया ना, यही तो होगा, यही होगा। इसको तो बहुत आसानी से कर दोगे, आप समझ चुके हो क्या करना है इसमें। बीटा वैल्यू अपॉन अल्फा। ठीक है, इसमें क्या होगा? इसमें होगा अल्फा इंटू बीटा एलसीएम। अल्फा इधर जाएगा, अल्फा का क्यूब, बीटा इधर जाएगा, बीटा का क्यूब। शायद अभी इसकी वैल्यू हमने निकाली थी कितनी? -53। इसकी वैल्यू कितनी है? -15/2। ये 2 पहुंचेगा ऊपर 53 के पास, और नीचे 15। माइनस से माइनस कैंसिल करो, कितना आए? 106/3। दिस इज द आंसर। ठीक है, ये वाला भी हो गया हमारा। आप इसको सॉल्व करके बता दो, ये मत कहना कि नहीं होगा। ये दोनों मैं बता दूंगा, कोई बात नहीं, इसको कर दो। देखो बच्चों फटाफट, ये वाला तो बहुत आसान था। इसमें क्या होएगा? एलसीएम आएगा, क्या एलसीएम आएगा? अल्फा का क्यूब, बीटा का क्यूब इधर जाएगा, और अल्फा का क्यूब उधर जाएगा।
ये इलन ये पल्लन, ठीक है। बीटा का क्यूब मिल जाएगा इलन, अल्फा का क्यूब पल्लन, ठीक है। तो अल्फा क्यूब बीटा क्यूब की वैल्यू आप निकाल चुके हो, कितनी निकाली थी? -53। नीचे अल्फा, ये अल्फा इंटू बीटा का क्यूब, अल्फा इंटू बीटा जो है इसका क्यूब करना पड़ेगा आपको, -15/2 का क्यूब। तो ये तो 53 आ गया, कोई दिक्कत नहीं है भाई साहब। ये 15 की पावर 3, 15 इंटू 15 इंटू क्यूब करने में माइनस रहता है। और नीचे क्या आएगा? नीचे वाले को ऊपर पहुंचा दूं, जो नीचे ऊपर पहुंच जाएगा, लेकिन क्यूब है 2 का, तो 2 इंटू 2 इंटू 2। इतना सवाल में आसान था। आपने 15 का क्यूब किया और माइनस से माइनस कट जाएगा, कितना? 3। नीचे वाला आ गया, इनका मल्टीप्लाई कर, ऊपर कितना आ गया? 4 2। सही है, बिल्कुल ठीक है आपका जवाब, ठीक है। यही आंसर है, क्लियर है। अब पावर, ये अल्फा की पावर 4 बीटा की पावर 4 देखो फटाफट, इसको कैसे मिटा दो इसको। इसमें क्या करना पड़ेगा? अल्फा का स्क्वायर बीटा का स्क्वायर तो निकाल चुके हो आप, डायरेक्ट यूज कर लूं मैं। आप जल्दी से मुझे बता दो क्या बनाओगे? अल्फा का स्क्वायर बीटा का स्क्वायर कितना आया था? कितना? 19। बस इसी की हेल्प से अल्फा की पावर 4 निकाल सकते हैं। ये निकलेगा क्या? स्क्वायर बोथ साइड, हाँ 19 का स्क्वायर नहीं, थोड़ा बहुत और भी होगा। स्क्वायर बोथ साइड कर दो, स्क्वायर बोथ साइड क्या हो जाएगा? अल्फा का स्क्वायर प्लस बीटा का स्क्वायर का 19 का स्क्वायर। ये अल्फा की पावर 4, बीटा की पावर 4, 2 अल्फा का स्क्वायर बीटा का स्क्वायर 361। बोलो हाँ ना, इसी की तो वैल्यू चाहिए हमको, बोलो। अल्फा की पावर 4 बीटा की पावर 4 चाहिए, इसको मैं उधर ले जाऊंगा। 361 माइनस उधर जाएगा, माइनस का होगा, ये तो 2 है, 2 लिख दिया। ये क्या? अल्फा इंटू बीटा, अल्फा इंटू बीटा का होल स्क्वायर, अल्फा इंटू बीटा का दोनों का स्क्वायर है ना, अल्फा का स्क्वायर बीटा का स्क्वायर, इसका स्क्वायर कर दो 15/2 का होल स्क्वायर। सही है, ठीक है। 2 बार लिख दो, 2 बार स्क्वायर है ना, अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर, -15/2 इंटू -15/2 स्क्वायर की वजह से अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर। अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू कितनी है? वो आएगा, कंफ्यूजन है कोई वहां पर? यहाँ से समझो तो दोबारा ध्यान से देखो, ये 2 मैंने ऐसे लिख दिया, अल्फा का स्क्वायर बीटा का स्क्वायर, अल्फा इंटू बीटा ये जो है, इसका स्क्वायर कैसे लिखोगे? 15/2 इंटू 50। ऐसे तो लिखते 2 बार लिख दो स्क्वायर है तो, ठीक है। ये 2 से ये वाला 2 कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। आगे क्या होगा? अल्फा की पावर 4 बीटा की पावर 4 इधर हो जाएगा ये, अभी इसको इधर ही रहने देते हैं, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। 15 का 15 में मल्टीप्लाई हो गया 225, एक 2 रह गया नीचे, एक 2 रह गया इधर 361। सही बात है। तो अल्फा की पावर 4 बीटा की पावर 4 361, ये उधर जाके माइनस का हो जाएगा 225/2। डिवाइड कर दो इसको 225/2 को, कितना हो जाएगा? एक बार जाएगा, एक बार जाएगा, 2 बार जाएगा 0.5। इसको इससे माइनस कर दो, 0.5 आएगा या 0 बचेगा। 10 में से 8 जाएगा, यहाँ बचेगा 5, 5 में से क्या? तो 4, 3 में से ये आंसर आ गया 248.5। इज इट क्लियर? ये वाला समझ में आया? पावर 4 निकालना है तो स्क्वायर वाले का स्क्वायर कर दो, ये बात हम पहले भी सीख चुके हैं। पावर 4 चाहिए तो स्क्वायर वाले का स्क्वायर कर दो, वही किया हमने, स्क्वायर वाले का स्क्वायर निकल आया, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। लास्ट रह गया अल्फा माइनस, ये तो सबसे आसान सा लिख लेना, उससे छोटा सा है प्यारा सा, अल्फा माइनस बीटा। मैं 361 तो भी सही आ गया, मैंने प्लस कर दिया 90। अच्छा कोई बात नहीं, समझ में आ गया। फिलहाल ये प्यारा सा छोटा सा मुन्ना सा सवाल कैसे होगा? अल्फा माइनस बीटा की वैल्यू, अल्फा प्लस बीटा हमारे पास है, अल्फा इंटू बीटा हमारे पास है, अल्फा माइनस बीटा चाहिए बस। इसको नोट करो, फिर बताता हूँ। 2 नहीं, तो बच्चों देखो लास्ट वाला और देखो इसको फटाफट, सो ये वाला सवाल हो जाएगा खत्म, ठीक है। तो अल्फा माइनस बीटा, मैंने फॉर्मूला बताया था, अल्फा माइनस बीटा का स्क्वायर क्या होता है? अल्फा स्क्वायर
प्लस दो तरीके हैं करने के। एक तो फॉर्मूला ऐसे ही लिखो, इसका हिंट की क्या जरूरत थी आपको? इसका फॉर्मूला क्या होता है? अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर टू अल्फा बीटा, या फिर एक शॉर्ट में एक और फॉर्मूला लिखा था अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर माइनस 4 अल्फा बीटा। वो वाला छोटा छोटा इसी से कर दो फिलहाल। ये तो नहीं क्या कहते हैं सॉल्यूशन में, इसकी वैल्यू नहीं पता क्या आपको? निकाली थी हमने, क्या आई थी सेकंड वाले पार्ट से? वो तो जब करवाया था ना, तो ये तो बेसिक फॉर्मूला है, अल्फा माइनस बीटा a माइनस b का होल स्क्वायर a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर माइनस 2ab है ना। उसमें क्या था, मैंने यहाँ पर होल स्क्वायर लिखवाया था, पर यहाँ 4 आता है ये वाला। मैंने कहा था ये वाला फॉर्मूला भी याद रख लो, रखो रखो मतलब ज्यादा करनी पड़ रहा है। क्यों? क्योंकि हम ये वाला भी लगा सकते हैं, वो वाला भी। यहाँ से थोड़ा आपको कंफ्यूजन होगी, मुझे पता है, इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि उसी वाले से करवा दूँ। अल्फा स्क्वायर a प्लस b का a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर माइनस 2ab, ये तो फॉर्मूला होता है। इसकी वैल्यू तो निकाल चुके हैं ना हम, कितनी आई थी 19 माइनस 2, इसकी वैल्यू तो है ही हमारे पास बचपन से 15/2, बोलो हाँ या ना? ठीक है, 2 से 2 कट गया, बोलो हाँ या ना? माइनस माइनस प्लस होते हैं, ये हमें बचपन से पता है, बताया गया है। और ये 15 लिखा है, 19/15, ये तो बच्चा बता देगा कि 34 होता है। सही बात है कि नहीं? तो क्या आप समझ पाइए सारे सवाल जितने मैंने बताए? ये कुछ स्पेशल सवाल थे, इस तरीके के सवाल कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। समझ पा रहे हो आपको? सारे के सारे समझ में आएंगे नहीं आपको? बिल्कुल दिमाग में घुस गए कि नहीं? ठीक है, दिमाग से निकल तो नहीं पाएंगे अब? चलो बहुत अच्छी बात है, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। प्रैक्टिस के लिए सवाल दो, हाँ प्रैक्टिस के लिए सवाल दे दूंगा मैं। चलो ठीक है, प्रैक्टिस के लिए सवाल देता हूँ, बाकी अच्छे सवाल थे, ध्यान से देखना, क्योंकि पेपर में आ सकते हैं। पेपर में आएंगे तो आपको नानी याद आ जाएगी अगर आपने प्रैक्टिस नहीं की होगी, केवल एनसीईआरटी पढ़ी होगी। अब सवाल मैं देता हूँ आपको यही वाला, लेकिन उसमें मैं एक थोड़ा सा मतलब उसको क्या करूँगा, बिल्कुल ऐसे ही नहीं दूंगा। जो आर.डी. शर्मा बुक है उसमें जो सवाल दे रखा है, मैंने तो नंबर्स पे दिया था क्वेश्चन, उसमें जनरल इक्वेशन दे रखी है और उसको पूछिए सारी वैल्यू। जनरल मतलब जनरल क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल क्या होता है? ax स्क्वायर प्लस bx प्लस c। ठीक है, इसके लिए पूछिए इन सबकी वैल्यू। समझ पा रहे हो कि नहीं? यहाँ से थोड़ा सा आपको कैलकुलेटिव थोड़ा लगेगा, अजीब सा लगेगा ये, तो कोई नहीं, हम करके देख रहे हैं इसको घर से। थोड़ी हिंट दे रहा हूँ, ऐसे अल्फा प्लस बीटा कितना हो जाएगा? माइनस b अपॉन 8। फॉर्मूला ही होता है ये तो, क्योंकि ये फॉर्मूले की फॉर्म में, तो ये भी फॉर्मूले की फॉर्म में आएगा। अल्फा इंटू बीटा कितना होता है? c अपॉन a माइनस b होता है c अपॉन a। तो इस बार अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू ये है, अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू ये है। एक सारी वैल्यू निकालनी है आपको। पहले तो हम न्यूमेरिक वैल्यू कर रहे थे, अब ये रखेंगे b अपॉन a c अपॉन a। समझ पा रहे हो? कर दोगे सवाल को, घर से करके लेके आओगे। अगर आप करके लेके आओगे तो मैं वो जो इसका सॉल्यूशन भी है, ठीक है, मैं आपको सॉल्यूशन शेयर कर दूंगा, आप चेक कर लेना आपने सही किया है कि नहीं किया है। कोशिश पहले आप करोगे, ठीक है। यही क्लास खत्म करें आज की, इतना टाइम हो गया, थोड़ा सा रह गया बस, लेकिन यही कर लें। समझ गए कंसेप्ट आप? ठीक है, तो क्या करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है और वीडियो देखते रहना है हमारा, और रिवीजन करते रहना है, ठीक है।